हो गया। देखो बच्चों, 1 गिलास पानी हम लिए हैं, इससे 1 गिलास पानी लिए हैं और उसको आधा गिलास सुखाना है। इसमें तुलसी जी का 7 पत्ता लिए हैं, 7 पत्ता है, 5 लौंग है। ये आधा गिलास हो जाएगा तो इसमें डालेंगे सिंधा नमक, चुटकी भर सिंधा नमक डालेंगे, चुटकी भर सिंधा नमक डालेंगे। इससे सर्दी जुकाम खांसी सब ठीक हो जाएगा। ट्राई करके एक बार आप ज़रूर देखिए का सर्दी खांसी जुकाम सब ठीक हो जाएगा। अब इसको हम उतार देते हैं, हो गया है। इसको छानना है। इसको गर्मा गर्म